नागपूरच्या कलर्स हॉस्पिटलमध्ये मध्य प्रदेशातून आलेला 2 वर्षांचा वेदांश पवार हा आ, दाखल करण्यात आलेला. मध्य प्रदेशातून आलेला 2 वर्षांचा वेदांश पवार नागपूरच्या कलर्स हॉस्पिटलमध्ये दाखल आहेत. आपल्यासोबत त्याचे वडील कपिल पवार आहेत. कपिल जी, क्या बताएंगे, क्या हुआ था बच्चे को, कितने दिन हो गए यहाँ पर? यहाँ तो सर 23 दिन हो गया आज। 6 तारीख को इसको पिछले महीने की बुखार आया था, तो इसको हमने डॉक्टर प्रवीण सोनी को दिखाया था परासिया में। जी. उसके बाद 3-4 दिन बाद उसको पेशाब आना बंद हो गई। फिर छिंदवाड़ा दिखाए, वहाँ भी इलाज नहीं लगा, तो फिर कलर्स नागपुर आए हैं। तो यहाँ 22-23 दिन से हैं सर। अभी अभी क्या हालत है उसकी? अभी किडनी में तो सुधार है, लेकिन ब्रेन उसका काम नहीं कर रहा सर, कुछ भी काम नहीं कर रहा ब्रेन। हमने बात की डॉक्टर से, उन्होंने बताया कि दिमाग में शायद सूजन है. मुझे ये बताइए, ये कफ सिरप वाला जो मामला सामने आया है, क्या इसे कफ सिरप दिया गया था? कौन सा दिया गया था और कितने दिन दिया गया था? वही सर, वो कोल्ड ड्रिप दिए थे 4 दिन, और उसके साथ एक और एंटीबायोटिक थी सर कुछ। 4 दिन दिए. उसके 4 बाद में हालत बिगड़ गई. हाँ, उसके बाद ही हालत बिगड़ी। उसके बाद क्या हुआ फिर? उसके पेशाब रुक गई हाँ, पेशाब रुक गई थी उसके बाद। और वहाँ पर फिर डॉक्टर ने क्या कहा था? वहाँ तो कुछ समझ नहीं आया, फिर यहीं नागपुर लाए तो यहाँ समझ आया कि किडनी फेल हो गई बच्चे की। अभी क्या हाल है? अभी बताया सर कि किडनी तो काम करना चालू कर दी, लेकिन ब्रेन काम नहीं कर रहा, बच्चे का ब्रेन काम नहीं कर रहा। तर आमच्यासोबत जे पेशंटचे जे वडील आहेत ते सांगतायत की कोल्डरीफ नावाचं जे कफ सिरप आहे, खोकल्याचं औषध, ते 4 दिवस त्याला देण्यात आलं आणि त्यानंतर त्याला लघवीला त्रास होऊ लागला. व्हिडिओ जर्नलिस्ट विनय शुक्लासोबत संजय तिवारी, NDTV मराठी, नागपुर. मध्य प्रदेश से 2 वर्ष का देवांश मध्य प्रदेश से नागपुर लाया गया 2 वर्ष का वेदांश पवार, उसके पिताजी हमारे साथ हैं कपिल पवार. कपिल जी, ये बताइए कब की बात है, कब क्या हालात हुए, कितने दिन हो गए अभी और अभी क्या हालत? पिछले महीने की 6 तारीख को उसको फीवर आया था, तो परासिया डॉक्टर प्रवीण सोनी के पास ले गए। उनने कुछ सायरप और दवा दिए, उसको रेगुलर 3-4 दिन पिलाया, आराम नहीं मिला, लेकिन बच्चे की पेशाब आना बंद हो गई लगभग 9 तारीख से। पेशाब आना जब बंद हुई तो उसके पहले ये कफ सिरप दिया गया था क्या? कौन सा कफ सिरप दिया गया था और कितने दिन दिया गया था? 4 दिन दिए सर, कोल्ड ड्रिप और उसके साथ एक एंटीबायोटिक सिरप ही था। अच्छा, तो उसके बाद में क्या हुआ? उसके बाद में पेशाब रुक गई 4 दिन पिलाने के बाद। डॉक्टर ने क्या कहा? वहाँ छिंदवाड़ा में तो समझ किसी डॉक्टर को आया नहीं, फिर नागपुर लाए, यहाँ जांच पड़ताल हुई तो पता चला कि किडनी फेल हो गई। और अभी क्या हाल है? अभी किडनी तो ठीक है, लेकिन ब्रेन काम नहीं कर रहा बच्चे का। पेशाब हो रही है पेशाब तो हो रही है, लेकिन दिमाग में सूजन. दिमाग में सूजन है, दिमाग तरफ से पूरा जीरो है अभी। तो 2 वर्ष के वेदांश के पिताजी बता रहे हैं कि 4 दिन तक उसे ये कफ सिरप दिया गया था, जिसके बाद उसको पेशाब में समस्या उत्पन्न हो गई. वीडियो जर्नलिस्ट विनय शुक्ला के साथ संजय तिवारी, NDTV इंडिया, नागपुर.